बायोमास ब्रिकेट प्लांट 90 mm 70 mm, पायलट 16 mm। हर प्रकार के मशीन के रिपेयरिंग फिटिंग अपना पास होता है। ऐसी वीडियो देखने के लिए कुंदन कुमार मंडल को सब्सक्राइब कीजिए। क्योंकि इस प्रकार से 90 mm कूलर निकल रहे हैं और 70 mm। देखिए 70 mm कितने हार्ड बन रहे हैं। हमारा YouTube चैनल कुंदन कुमार मंडल के नाम से, ये 70 mm का माल है।